दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है हमारे सौर मंडल में मौजूद ग्रहों की आवाज कैसी होती है, हमारी पृथ्वी की आवाज कैसी होती है, सूर्य की आवाज कैसी होती है? तो चलिए जानते हैं। आपने अभी तक धरती पर मौजूद बहुत सारी चीजों का आवाज सुने होंगे, तो चलिए आज हम पृथ्वी की आवाज को सुनते हैं। शनि ग्रह की आवाज। अब सुनते हैं सूर्य की आवाज। तो चलिए अब सुनते हैं चंद्रमा की आवाज। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।